दोस्तों, क्या आपने इस तरह की वॉशिंग मशीन को देखा है जो कि बिना बिजली के 24 घंटे काम करने में कैपेबल है? दरअसल ये एक मिडल एज की पारंपरिक रोमानियन वॉशिंग प्रोसेस है जिसे भाल्टोर कहा जाता है। जनरली इस उपकरण को किसी नदी या झरने के किनारे बनाई जाती है ताकि ढलान से पानी तेज रफ्तार से नीचे आके लकड़ी के इस बेसिन पर गिर के एक स्ट्रॉन्ग वोर्टेक्स को क्रिएट कर पाए और पानी के इसी वोर्टेक्स के चलते कपड़ा भी इजिली मिनटों में बिना किसी डिटर्जेंट के धुल के साफ हो जाती है। इसके अलावा भी पानी के इसी फोर्स के सहारे कपड़े को सुखाने का काम भी किया जाता है। इसीलिए दोस्तों, आज भी वहाँ के स्थानीय लोग कपड़े धोने के लिए इसी प्राचीन तकनीक का उपयोग करना ज्यादा पसंद करते हैं।